हलो फ्रेंट्स बार्बी व्लेज लाइफ स्टाइल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आप सभी को हमारी तरफ से हैपी हो ली सोनम उठ सुबह हो गई है आज तो हो ली है और तू अभी तक सो रही है अरे पूनम मैं तो कब की उठी हुई हूँ मैं तो बस बिस्तर पर रहसी लेटी हुई थी तो हो आ रहे कहीं जाना थोड़ी है तो फिर जल्दी से उठ अज दादा दादी को इकलर लगाते हैं और यहां सोनम और पूनम अपने कमरे से उठकर बाहर आ जाती है पूनम मज़ा ही आ जाएगा तो दादा दादी को अच्छे से भूत बना देंगे अरे सोनम भूत तो तभी बनाएगी ना पहले गुलाल तो लेकर आ गुलाल तो मैंने प्लेट में लिकाल गई रखा है बस अभी लेकर आते हैं दो मिनिट में और यहां सोनम अपने कमरे में गुलाल लेने चली जाती है सोनम गुलाल लेकर पूनम के पास जाने लगती है अब जल्दी से कलर लेकर दादा दादी के पास चलते हैं और दोनों को बूत बना देते हैं दोनों के दोनों रंग लेकर अपने दादा दादी की पास पहुँच जाते हैं आज तो हम दादा दादी को बहुत बना देंगे चल जल्दी से अब हम कलर लगा देते हैं और वैसे भी सबसे पहले बड़ो कोई कलर लगाना चाहिए तबित्यों हार अच्छा माना जाता है हाँ पूणम वैसे तूँ सही कहा रही है चलो अब जल्दी से कलर लगाना शुरू करते हैं तू दाधी को कलर लगा और मैं दादा को कलर लगा देती हू हैपी होली दाधी हैपी होली सोनम देख एकदम भूटने लग रहे है ये दादी हाँ यार तो ने तो दादी को भूटने बना दिया अब मैं भी दादा को भूट बना देती हूँ हैपी होली दाजा जी हैपी होली और यहां दोनों के दोनों मिलकर दादा दादी को भूट बना देते हैं सोनम चल अब जल्दी से चल करना विस्तर पर वापस लेट जाती है पड़ना सब को यही लगेगा कि हमने ही रंग लगाया है हाँ यार वैसे कहता तो बिल्कुल सही रही है दादा दादी उठेंगे न तो अपना चैरा देख कर खुब हसेंगे और यहां दोनों अपने कमरे में आकर सोने का नाटक करने लगती है और तभी दादा जी बिस्तर से उठकर कुर्सी पर बैठ जाते हैं और यहां दादी लेटे लेटे बोलने लगती है देख लो होली के दिन भी हमारी बहुरानी अराम से सो रही है पडोसियों की बहु सुभा से उठकर पकवान बना रही है और एक हमारी बहु महरानी को देखो अब इदक आग भी नहीं खुली है इधर अमित और दिपिका उठकर बाते कर रहे होते हैं विवान की पापा अब हम दोनों को उठकर बहार चल देना चाहिए बहुत देर हो गई वैसे भी आज होली है और हाँ दिपिका आज तो होली है मैं तो भूली गया था तुम्हें होली की डेर सारी जुब काम ना है भगवान करे रंगों की तरह तुमारी लाइफ में भी रंग हमेशा रहे हाँ हाँ आपको भी हैपी होली भगवान करे आप भी हमेशा खुश रहो और यहां अमित मन ही मन में बोलने लगता है तुम खुश रहने दो मैं तब ही तो खुश रहू तुमने तो मेरी जिन्दी की पूरी ब्लैक और वाइट बना रखी है विवान की पापा आपने कुछ कहा क्या अरे भगवान मेरी इतनी हिम्मद जो मैं तुम्हारे आगे कुछ कहू और फिर दोनों अपने कमरे से बहार आ जाते हैं और फिर आंगन की तरफ जाने लगते हैं अरे मम्मी जी और पापा जी आप दोनों की होली तो बिस्तर से शुरू हो गई अरे भधो मैं कुछ समझा नहीं तुम क्या कह रही हो मम्मी पापा अभी तो होली डंग से शुरू भी नहीं हुई और आप दोनों ने सुबा ही सुबा होली एली अरे बेटा तुम सुबा सुबा क्या बोल रहे हो मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा रुको मम्मी जी मैं अभी आपको न शीशा लाकर दिखाती हूँ बहू तुम एक काम करो जल्दी से जाकर चाय पकोड़े बना लो तुमारी सुभा तो अभी हुई है हम दोनों बात्रों में जाकर शीशा देख लेंगे ठीक है मम्मी जी आप जाकर मूँ देख लीजी शीशे में मम्मी जी और पापा जी भी न सुभाई सुभा बिस्तर पर रंग लगा कर बैठे हुए हैं हाँ नहीं तो सारे कबड़े गंदे कर दिये होंगे अरे बागवान तुम्हारा मूँ तो पूरा गुलाबी गुलाबी हो रहा है अरे आपके मूँ पर भी तो पूरे रंग लगा हुआ है दोनों के दोनों शीशे में मूँ देख कर जोर जोर से हसने लगते हैं देखिए तो सही, मुझे तो पूरा भूत नहीं बना दिया हाँ हाँ, अरे मेरा भी तो हाल ऐसी हो रखा है ये जरूर सोनम पुनम के ही काम होंगे, हाँ अब एक काम करो चंद्रवती, मुझे न तुम रंग ला कर दो, मैं भी इन दोनों को भूत बना कराता हूँ अरे थाली में तो रंग रखा ही हुआ है, उठाओ और लगा दो उनके मूपे, मज़ा ही आ जाएगा आस तो जब हम दोनों भी मिलकर उनको भूत बनाएंगे सोनम पुनम मैं आ रहा हूँ, देखो अब मैं तुमारा क्या हाल करता हूँ दादा जी रंग लेकर सोनम पुनम के कमरे में पहुँच जाते हैं देखो देखो, कैसे सोने का नाटक कर रही है, जैसे कुछ भी नहीं किया इनोंने अभी रंग लगाऊंगा ना, तब मज़ाएगा दोनों को यह था करता हूँ, पहले इन दोनों के उपर से चादर हटा देता हूँ वरना चादर गंदी हो जाएगी, पिछले यह अपते नहीं चद्दर लाये था हटा देता हूँ अब इन दोनों को अच्छे से भूत बनाऊंगा, कुछ जादे ही सोक है ना, इने होली खेलने का अब बताता हूँ इन ड्रामे वाजो को राजुका का हाथ में रंग लेकर दोनों के मूपर लगाने लगते हैं ये लो, ये लो, आया मज़ा दोनों को और यहां दोनों अपने कमले से बाहर आकर खड़ी हो जाती है तुम दोनों तो कुछ जादे ही चलाक निकली हम दोनों को सोते सोते ही भूत बना दिया अब बताओ दोनों को भूत बनकर कैसा लग रहा है दादा, आपको न भूत मैंने बनाया था और दादी को बनाया था, फून हमने मचाई आगया तुम दोनों की शकल देखकर यही हाल होना चाहिए तुम्हारा दादर, दादी, आप दोनों ना हर साल हो ली नई खेलते हो इसलिए इस बार हम दोनों ने चुपके से आप दोनों को भूथ बना दिया और इधर देपिका चाय लाकर टेबल पर रख देती है अरे चांद्रवती चलो अब जल्दी से गर्मा गर्म चाय पी लो वरना चाय ठंडी हो जाएगी हाँ मम्मी हम भी अब चाय पी ही लेते हैं आज तो आपने बहुत ही लेट चाय बना कर दी है दादा जी अपनी चाय उठा लेते हैं और पीने लगते हैं बहुत चाय पी कर तो मज़ा ही आगया एकदम कड़क चाय बनाई आज तुमने सोनम बेटा आज तो तुम सब को डांस करके दिखा दो मैं तुम्हारे लिए गाना गाता हूँ ठीके दादा जी आप गाना गाओ मैं आप सब को डांस करके दिखाती हूँ पापा, मम्मी, दादी आप सब मिल करना मेरी डांस के लिए ताली बजाना तो ठीके सोनम बेटा आप डांस करना शुरू करो अले आज तो मज़े ही आज जाएगा सोनम और पूनम देजी को मिल कर बहुत बना देंगे अरे ये तो सिम्मी सपना राईशराव्य की आवाज है लगता है टूशन की सारी बच्ची हमसे होली खेलने आ रहे हैं अरे हाँ पूनम आज ना सिम्मी को पूरा भूत बना करी भेजेंगे पूनम एक काम करते हैं इनके घर में आने से पहले हम दोनों कहीं पर जाकर छुप जाते हैं सोनम रंग की ठाली लेकर रूप राजा मैं तट जा रही हूँ दादा दादी अगर हमारे टूशन के बच्चे हम दोनों को पूछे न तो बोल दे न हम दोनों पडोस में होली खेलने गए हुए दोनों रंग लेकर चुप चाप छट पर बैठे होते हैं होली है होली है बुरा नमान होली है दादा दादी नमस्ते अंकल आंटी नमस्ते नमस्ते बच्चो नमस्ते अले अंकल लो आंटी के चेले पलतो रंगे नहीं लगा हुआ है सिम्मी बेटा नहीं लगा दो तुम लगा दो गे अंकल को पहले रंग मैं लगाऊंगी गे अंकल के चेरे पर मैंने रंग लगा दिया हैपी होली अंकल हैपी होली हैपी होली दादजी हैपी होली हैपी होली अंटी हैपी होली मेरे प्यारी सी आंटी को होली की बहुत सारे सब काम ना है सारे बच्चे मिलकर सब को रंग लगा देते हैं दादा जी सोनम और पुनम दीदी कहां गई और सिम्भी बेटा वो दोनों तो पड़ोस में होली केलने गई है अले याल सोनम दीदी भी ना हदी करती है एक तो मैं इतनी दूल से उनसे होली खिर ले आई हूँ और वो घर पर ही नहीं है अरे हमारे उपर रंग कोन गीर रहा है अरे कौन है तो छुप छुप कर हमारे उपर रंग फेक रहा है कोई दिख क्यों नहीं रहा है अरे दिखाई तो कोई भी नहीं दे रहा है यहां पर फिर रंग किसने फेका इधर भी कोई नहीं दिख रहा है उधर भी कोई नहीं दिख रहा है फिर कौन है अरे सिम्मी अरे सिम्मी राव्या छोड़ो ना होली है किसीने भी रंग फेक दियाओगा आप छोड़ो बच्चो हमने रंग फेकाए तुम सब के उपर आप सभी को हमारी तरफ से हैपी होली हैपी होली दीदी हैपी होली दीदी नीचे तो आओ आते हैं बच्चो थोड़ा रुको तो जरा चल पुनम नीचे चलते हैं जरूर ये हम दोनों को भूत बनाने वाले आज हाँ सोनम तोनम बिल्कुल सही कह रही है अब ये लोग हमें बिल्कुल भी नहीं चोड़ने वाले हमने इनको पूरा गंदा कर दिया रंग से अब तो हमें बिल्कुल भी नहीं चोड़ेंगे ये लोग सोनम मेरा मन तो ऐसा कर रहा है कि सिम्मी को उठा करना रंग वाली बालटी में डाल दो बड़ा चिला रही है ओली ओली दोनों छट से उतर कर नीचे आ जाती है देदी आप दोनों नीचे बैट जाओ हम तभी आपके मुँपर कलर लगा पाएंगे अच्छा रुख जाओ अभी बैटती हूँ मैं फूनम उठा चल दी से इनको और पटक दे रंग के उपर देदी छोड़ दो देदी हमको छोड़ दो छोड़ दो देदी आपने तो हमारे मुण रंग के अंदर ही डाल दिया ये तो चीटिंग हुई चीटिंग नहीं हुई सिम्मी राव्या अब हम दोनों ना जमीन पर बैट रहे हैं तुम्हारा जितना मन करे हमें रंग लगा लो हाँ हाँ जितना लगाने लगा लो आस्ता हो ली है हम बुरा नहीं मानेंगे ये ये अब मेरी बाड़ी अब बनाओंगी दीजी को तो भूतनी मैं अरे सिम्मी अराम से लगाओ अराम से नहीं दीजी आपने तो मेरा मुँ प्लेट में देजिया था मैं तो अराम से लगा रही हूँ अरे हटो हटो मैं भूट बन गई हूँ नई नई अभी आपको अच्छी ची भूट बनाऊंगी मैं अब लग रही हो ना दीदी आप एकदम भूटनी आपने कौन सा अराम से लगाया था मेरे जो मैं आपके अराम से कलर लगाऊं दीदी मैं भी आपको रंग लगाऊंगी हैपी होली दीदी हैपी होली ये ये मेरे। प्यारी बूटनी अरे तुम सब ने तो मिलकर हम दोनों को भूटी बना दिया मचा आगया दीदी अब तो आप बिलकुल हमारी तरह लग रही हो दीदी हमने हो ली तो खेल ली चलो मिलकर डांस करती हैं तो ठीक है बच्चो मैं गाना गातियों तुम सब नाचो इतना मज़ा क्यों आ रहा है तूने हवा में भांग मिलाया दुगना नशा क्यों हो रहा है आखों से तूने मीठा खिलाया ओ तेरी मलमल की कुर्टी गुला भी हो गई मन चली चालो जैसा नवा भी हो गई हो पलम पिच्च कारी जो तूने मुझे मारी दोस्तो एक बार फिर से आप सभी को हमारी तरफ से हैपी होली